हेलो माय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल डिफरेंट में। दोस्तों चलिए आज हम बात करेंगे एसएसडी के बारे में कि एसएसडी को आप अपने लैपटॉप में किस तरीके से लगा सकते हैं। देखिए एसएसडी जो लैपटॉप में लगाने के लिए अंदर लगाने के लिए आती है वो कुछ इस तरह की होती है। छोटा सा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है, इसीलिए इसे सॉलिड स्टेट ड्राइव बोलते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी बड़ा पार्ट नहीं होता और कोई भी मूविंग मैग्नेटिक ड्रम वगैरह कुछ नहीं होता इसमें, और इसीलिए ये बहुत फास्ट भी होती है। लैपटॉप में इसे लगाने के लिए कुछ लैपटॉप के अंदर इसमें स्लॉट होते हैं, जिनके अंदर स्लॉट होते हैं उन लैपटॉप में लगाना तो इसे बहुत आसान होता है, लेकिन जिनमें स्लॉट नहीं होते वहाँ पे आप इसे ऑप्टिकल ड्राइव की जगह पर लगा सकते हैं। एक फ्रेम आता है जिसे कैडी बोलते हैं, उसके अंदर आप जो आपकी एसएसडी आती है कैडी में लगाने वाली उसे लगा करके यहाँ पर लगा सकते हैं। लेकिन जैसे कि मेरे पास ये एक लैपटॉप है तो इसमें स्लॉट है ऑलरेडी एसएसडी के लिए यहाँ पर, तो इसमें बहुत सिंपल है। आप एसएसडी को लीजिए और एसएसडी को लेने के बाद में आप इसे इस स्लॉट में फिक्स कर दीजिए इस तरीके से। बस, और ये एसएसडी इसमें लग गई है। लैपटॉप को खोलने का तरीका हर लैपटॉप को अलग होता है। आप अपने लैपटॉप में ऑनलाइन देख लीजिए कि एसएसडी स्लॉट अंदर में मदरबोर्ड पर है या नहीं। अगर नहीं है तो आपको कैडी का यूज़ करना होगा, अगर है तो आप इसी तरीके से एक छोटी एसएसडी मंगा करके अपने लैपटॉप में डायरेक्ट लगा सकते हैं। ये आपके लैपटॉप की स्पीड को बहुत बढ़ा देता है। बस करना ही होता है कि आपको अपनी जो लैपटॉप की विंडो है वो एसएसडी के अंदर में इंस्टॉल करनी होती है, और बाकी डाटा आप अपनी हार्ड डिस्क में रखिए। देखिए इसमें हार्ड डिस्क यहाँ पर है, ये आप देख सकते हैं कितनी बड़ी है, और इसमें मैग्नेटिक ड्रम भी दिखाई दे रहा है। इसीलिए ये स्लो होती है एसएसडी के मुकाबले, क्योंकि ये एक मैग्नेटिक ड्रम पर चलती है, उसी में सारा डाटा राइट रीड सब होता है, और यहाँ पर सारा आईसीज के अंदर माइक्रो प्रोसेसर के अंदर होता है, इसलिए ये काफ़ी फास्ट होती है। तो देखिए दोस्तों कितना आसान है एसएसडी को लगाना अपने कंप्यूटर में। दूसरी तरह की एसएसडी जो कैडी में लगाई जाती है उसे किसी और दिन कवर करेंगे। आज आपको मैंने एक जो मदरबोर्ड में जिसके लिए स्लॉट होता है वे वाली एसएसडी लगाना सिखाया है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। मेरा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों। मैं आपके लिए और वीडियो लेकर आता रहूँगा। धन्यवाद।